हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। सियालकोट बार एसोसिएशन में ई लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अब्दुल क़य्यूम खान कहते हैं कि जदीद टेक्नोलॉजी से इंसाफ की जल्द फराहमी में मदद मिलेगी। जहानिया में नशे में धुत ट्रक ड्राइवर ने 5 शहरियों को कुचल डाला। 3 अफराद की हालत तशवीशनाक। पुलिस ने ट्रक ड्राइवर को धर लिया। खानेवाल में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई। सेवरेज के पानी से काश्त सब्जियां तल्फ कर दी। और शाहकोट में प्राइमरी स्कूल के बच्चों के दरमियान क्रिकेट टूर्नामेंट का आगाज हो गया है।